हाय गाइस, वेलकम टू ऑलिव बोर्ड। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। गाइस, एक छोटा सा आपको इन्फॉर्मेशन देनी है कि आपका जो है टाइपिंग टेस्ट कब से होने वाला है। ठीक है, जो आपका सीबीएसईटी का एग्जाम है वो कब से स्टार्ट होने वाला है, तो उसकी डेट आ गई है और साथ में थोड़ी बहुत उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है कि आपको कैसे लैंग्वेज वगैरह सेलेक्ट करनी है। आप अपना इंडियन रेलवेज डॉट जी ओ वी डॉट इन, जो ये आपकी वेबसाइट अपनी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की, वहां पे जाएंगे तो आपको आपका आरआरबीज दिखेंगे अलग अलग। इसमें जो आपकी ये भोपाल वाली आरआरबी है, तो भोपाल वाली आरआरबी में यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन, ये भी ध्यान दीजिएगा, आएगा यहाँ पे कि ये वेबसाइट जो है नए यूआरएल पे शिफ्ट हो गई है, जो मैंने यहाँ पे खोल रखा है। तो आप जैसे ही ओपन करेंगे तो ये आपका रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जो है भोपाल वाली वेबसाइट खोलेगी। उसमें आपका आज का एक 19/7/2022 यानी कि 19 जुलाई का नोटिस पड़ा है, नोटिस फॉर कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस देखेंगे तो यहाँ पे बस यही इन्फॉर्मेशन है कि कब से टाइपिंग स्टार्ट होने वाली है। तो आपको पता ही है कि केवल और केवल दो ही आपके लेवल हैं, लेवल 2 में और लेवल 5, यही दो ऐसे पोस्ट हैं जिनकी टाइपिंग टेस्ट आपकी होनी है। लेवल 3 का भी रिजल्ट नहीं आया है और लेवल 3 में कोई टाइपिंग नहीं है। इसमें 1:1 में सिलेक्शन होगा, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और जल्दी ही आपका 1 से 2 दिन के अंदर लेवल 3 का भी रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, तो आज ही आ जाएगा शाम तक में, या आप कह सकते हैं कि कल या परसों तक में, तो डेफिनेटली लेवल 3 का भी रिजल्ट अपलोड हो जाएगा। 12 से 17 तक आपका लेवल 5 से लेकर के 235 का पेपर चला था। जो एग्जाम का रिजल्ट आया वो कल आप सभी को आया था 18 जुलाई को, और लगभग लगभग सभी आरआरबीज का रिजल्ट आ चुका है। एक दो आरआरबी अगर अभी बच भी गए हैं तो उनका भी आज ही तक में रिजल्ट आपका आ जाएगा। जो आपका सीबीटी एसटी एग्जाम है, ठीक है, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट जिसे कहते हैं, ये आपका जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट हैं, जो लिस्ट निकाली गई है पे लेवल 5 एंड 2 वाली कैंडिडेट्स की, तो उनका जो टाइपिंग टेस्ट शेड्यूल है वो आपका 12 अगस्त से होने वाला है। ठीक है, तो वहां पे 12 अगस्त से लेकर के आगे जब तक कंप्लीट नहीं हो जाता सारे कैंडिडेट का, तब तक आपका टाइपिंग टेस्ट वहां पे चलने वाला है। मैं टाइपिंग टेस्ट के ऊपर एक वीडियो जरूर बनाऊंगा, किन बातों का आपको ध्यान रखना है, कैसे क्या चीजें फॉलो करनी है। ठीक है, तो उस पे अपन एक वीडियो बनाएँगे। उससे पहले मैं आपको एक बता दूँ कि टाइपिंग टेस्ट 12 तारीख से तो शुरू हो रहा है। पहली बात, आपके पास अभी गिने-चुने यहाँ पे 20 दिन बचे हैं, 20-22 दिन बचे हैं, जहाँ पे आप टाइपिंग की पूरे ज़ोर-शोर से प्रैक्टिस करिए। उसके अलावा एक और चीज़ है, आपको यहाँ पे जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है ना, उनको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करना है 25 तारीख के अंदर। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। जो 25 आपका जुलाई है, मतलब केवल 6 दिन के अंदर आपको जिस भी लैंग्वेज में आप टाइपिंग करने वाले हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो हिंदी, वो आपको सेलेक्ट करना है। कैसे सेलेक्ट करोगे? जो भी आरआरबी से आपने फॉर्म भरा है, उस आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट खोलिए, या जैसे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज है ना, इंडियन रेलवेज डॉट जी ओ वी डॉट इन, इसको ओपन करो। यहाँ पे जिस भी आरआरबी से तुमने फॉर्म भरा है, तो ये सारी आरआरबीज दी हुई हैं, पूरी आपकी 20-21 आरआरबी। तो इन आरआरबी में जहां से भी फॉर्म भरा, उसको आप ओपन करोगे और वहाँ पे, यहाँ पे जैसे देखो, यहाँ पे मैंने भोपाल वाली आरआरबी ओपन करी है ना, भोपाल वाली, तो यही देखो, यहीं पे क्लिक हियर फॉर एक्सरसाइजिंग ऑप्शन फॉर टाइपिंग लैंग्वेज ऑफ आइदर हिंदी और इंग्लिश। ठीक है, तो जो यहाँ पे लिखा है ना कि आपका जिस भी आरआरबी से फॉर्म भरा है, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट में आपको वहाँ पे एक लिंक मिलेगी। ठीक है, जहाँ पे आप उस लिंक से अपना इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, अगर आपने कोई भी 25 जुलाई तक में कोई भी लैंग्वेज वहाँ पे सेलेक्ट नहीं करी, तो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज आपके टाइपिंग की इंग्लिश हो जाएगी, फिर आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, तो याद रखिएगा, अगर आप हिंदी से करने वाले हो लेकिन 25 तारीख के पहले नहीं करोगे ना, तो डिफ़ॉल्ट इंग्लिश हो जाएगी। तो ध्यान से कर लो 25 तारीख पहले, बल्कि अभी खोल करके कर लो जल्दी से। कैंडिडेट्स आर एडवाइज्ड टू चूज़ द लैंग्वेज ऑप्शन केयरफुली। ठीक है, यहाँ पे अगर आप एक बार ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हो लैंग्वेज का, तो उसको बाद में किसी भी सर्कमस्टांसेस में चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, आप जो सेलेक्ट एक बार कर दोगे लैंग्वेज, उसी में आपको टाइपिंग देना पड़ेगा, तो एकदम केयरफुल होकर के करना। ठीक है, चलिए, तो शाम के 6 बजे तक आपकी लिंक एक्टिवेट रहने वाली है ये। ठीक है, 25 जुलाई तक शाम के 6 बजे तक, तो अभी कर लो, आज कल 1-2 दिन के अंदर तुरंत से कर लो, नहीं तो बल्कि ये वीडियो जिसके पास भी पहुंच रही है, तुरंत से खोल के कर लो, 1 मिनट का तो काम है। ठीक है, और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आपकी वेबसाइट पे अपडेट होती रहेंगी उससे रिलेटेड। ठीक है, और मैं आपके सामने भी आता रहूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे आरआरबी सिलेक्शन आर बेस्ड ऑन कंप्यूटर बेस्ड एंड रिक्रूटमेंट इज बेस्ड ऑन द मेरिट ऑफ कैंडिडेट। तो फाइनल आपकी मेरिट टेस्ट डिसाइड करेगी। ठीक है, बाद में फाइनल मेरिट आपकी आएगी आफ्टर टाइपिंग टेस्ट। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। और अब आपको टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करनी है, जो कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट है सीबीटी एस टी, इसकी तैयारी कैसे करनी है, इस पे भी मैं एक वीडियो जल्दी ही बना करके डाल दूंगा, तो आप तक वो वीडियो भी पहुंच जाएगी, कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है, क्या सारी चीजों का ख्याल रखना है। ठीक है, चलो, तो ये इन्फॉर्मेशन इतना ही, बस यहाँ पे आप देख लेना, आपका जो भी आरआरबी है, जैसे भोपाल वाला है, तो भोपाल वाले आरआरबी में सीधे आरआरबी के वेबसाइट खोलते ही आज की तारीख में यहाँ पे आपका ये यहाँ पे डाला हुआ है, देखो, है ना?
देखो ये क्लिक हियर फॉर एक्सरसाइजिंग ऑप्शन फॉर टाइपिंग लैंग्वेज, इसको जैसे ही ओपन किया मैंने तो यहाँ पे देखो आया ना, चूज लैंग्वेज फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो यहाँ पे आप अपना एंटर रोल नंबर डाल दो या जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दो, ये कैप्चा जो दिया है यहाँ पे आप डाल दो, ठीक है। तो यहाँ पे जो कैप्चा है 800659 डाल दो और सबमिट आप जैसे ही करोगे तो वहाँ पे सबमिट करते ही आपका वहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा, जो भी क्वालिफाइड कैंडिडेट है, ठीक है। तो आपका सभी वेबसाइट में लिंक दी है, फटाफट जा करके अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे सभी बच्चे, ठीक है। चलो तो एक ये छोटी-सी इन्फॉर्मेशन थी गाइज़, उम्मीद करता हूँ सभी को पसंद आया होगा। वीडियो लाइक और शेयर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर दो फटाफट। जो भी दोस्त तुम्हारे सेलेक्टेड हैं सभी को पता चल जाए कि आपका जो है यहाँ पे अ, लैंग्वेज की लिंक ओपन हो गई है ना? और फटाफट प्रैक्टिस करना शुरू कर दो, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, हैव अ नाइस डे।